नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका न्यूज 7/7 चैनल में। उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी टच कीजिए। दोस्तों, सूखी खांसी के लिए कुछ घरेलू उपाय आपको हम बताएंगे। सबसे पहला उपाय कि तुलसी के इस्तेमाल से आप सूखी खांसी को दूर कर सकते हैं। तुलसी की पत्तियों को पानी से अच्छे से धोना है, उसके बाद उसे 1 कप पानी में डालकर उबालना है। उबालने के बाद उस पानी को छानकर पी जाना है। आप गर्म पानी में तुलसी के तेल की कुछ बूंदें डालकर भी भाप ले सकते हैं, इससे आपको सूखी खांसी बहुत जल्द रुक जाएगी। दूसरा तरीका भाप लेने से। सबसे पहले बड़े बर्तन में पानी भर लें, बर्तन को गैस पर रखें, पानी गर्म करें। पानी में 7 से 10 बूंद कोई भी आवश्यक तेल डाल दें। अब पानी को अच्छे चम्मच से चलाएं, फिर अपने सर को तोले से ढककर और सिर को बर्फ की तरफ बर्तन की तरफ ले जाएं। तोले से बर्तन और सिर इस तरह ढकें, इससे भाप बाहर न निकलने पाए। कम से कम 5 से 10 मिनट तक भाप जरूर लें। पूरे दिन में 3 से 4 बार इस प्रक्रिया को इस तरह दोहराया। साथ ही साथ गर्म पानी से नहाने में भी नाक में जमा बलगम जो है वो बाहर निकलता है। अगला उपाय जो है हम सभी इसको करते हैं वो है नमक के पानी से गाढ़े करना। पानी गर्म करके उसमें नमक मिलाइए अच्छे से। अब उस मिश्रण को मुंह में लेकर सिर्फ 2 मिनट तक गाढ़े करने के बाद उसको थूक दें। इस प्रक्रिया को पूरे दिन में 3 से 4 बार भी आप कर सकते हैं। अदरक सूखी खांसी के लिए बहुत ही अच्छा उपचार होता है। सबसे पहले अदरक को पीस लें, पानी में पीसे हुए अदरक को डालें और फिर बर्तन को गैस पर रख दें। मिश्रण को अच्छे से उबलने के बाद छान लें। छानने के बाद मिश्रण को पी जाएं। पूरे दिन में 3 बार अदरक के मिश्रण को इस तरह पिए। और पानी में अदरक डालने के बाद आप पुदीने की पत्तियां भी डाल सकते हैं चाहे। जब मिश्रण में उबाल आ जाए तो उसे छान लें और छानने के बाद इसमें 1 बड़ा चम्मच शहद मिलाकर पी जाए। उसको मुलेठी जो होती है सूखी खांसी में बहुत ही लाभदायक होती है। सबसे पहले 1 बड़ा चम्मच मुलेठी को गर्म कप पानी में डालिए। आप बर्तन को ढक दें और 10 मिनट तक उसे उबलने के लिए छोड़ दें। उबलने के बाद मिश्रण को छान लें और फिर पी जाएं। इस चाय को रोजाना पूरे दिन में 2 बार आप जरूर पीजिए। इसके अलावा आधा चम्मच छोटा मुलेठी पाउडर को शहद से मिलाकर भी आप खा सकते हैं। इसे पूरे दिन में आप 2 बार ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थे आज के कुछ सूखी खांसी को हटाने के उपाय। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी टच कीजिए ताकि आपको आने वाले अपडेट मिल सके। धन्यवाद दोस्तों।